भाई आज की इस वीडियो में हम आपको टोटल 10 जानवर की फोटो दिखाने वाले हैं और जो जानवर का आपको फोटो अच्छा लगेगा बस हमें कमेंट कर देना। तीसरे नंबर पर है ये फोटो और चौथे वाले पर ये फोटो लहसुन से बनाया हुआ। और ये कौन सा जानवर है मुझे नहीं पता, आप लोग कमेंट करके बताना। ये तो छोटा बच्चा भी बता देगा। ये तो शेर है, ये भी शेर है, ये चिकन लेग फिश है, ये हाथी है हाथी। और हमारा लास्ट वाला जो फोटो है यानी ये ऊंट का, भाई इसको बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगा। तो भाई लोग आप लोग एक लाइक कर देना यार, और वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर देना।